हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका वीडियो इंस्टीट्यूट में। मेरा नाम मुकेश है। आज आप लोगों को बताएंगे, मेरे पास एक एलजी का टीवी आया हुआ है। तो मॉडल नंबर देखिए 22LK311-TB है। इसमें प्रॉब्लम है, चलिए आपको हम लाइन देकर दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए, हम ये इसमें लाइन दे दिए। टीवी को आपको सीधा करके पहले दिखाते हैं। देखिए मेरा टीवी में यहाँ पे इंडिकेटर आ गया, टीवी ऑन हो रहा है। देखिए ऑन हो गया टीवी। अब हम आपको HDMI केबल लगा कर दिखाते हैं। देखिए आवाज़ बढ़ा के आपको दिखाते हैं। देखिए आवाज़ यहाँ पे बढ़ रहा है। और चलिए हम आपको थोड़ा दिखा देते हैं आवाज़ बढ़ा के। ये LG का रिमोट है। देखिए देखिए आवाज़ नहीं आ रहा है। गाना तो चल रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें। तो बने रही वीडियो में दिखाते हैं आपको। वीडियो में दिखाते हैं आपको। तो देखिए अब देखिए आ गया। आवाज़ भी इसका देखिए लगभग इसका 100% का वॉल्यूम है। और सेटिंग्स हम देख लेते हैं। सेटिंग खोलें, ऑडियो सेक्शन में जाके हम ऑडियो ऑफ है तो इसको ऑन किए, यहाँ से भी नहीं आ रहा है। फिर इसको आप ऑफ कर दीजिएगा। यहाँ से देखिए ऑन कीजिए इसको, उसके बाद भी नहीं आ रहा है। फिर इसको आप ऑफ कीजिए। देखिए नहीं आ रहा। देखिए यहाँ पर कस्टमर किया क्या था, इसको लेवल को आपको माइनस में दे दिया इसको। तो देखिए उसे ले चलिए, तो इसको आप 0 कीजिए। देखिए लेकिन तो ऊपर भी आवाज़ इसमें नहीं आ रहा है। देखिए आवाज़ बढ़ा लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। और गाना चला का कोई दूसरा दिखाते हैं आपको। देखिए नहीं आ रहा है, गाना चला लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। तो चलिए आपको हम खोल कर दिखाते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो बने रहिए वीडियो में, आपको दिखाते हैं प्ले करके। जब फर्स्ट टाइम टीवी खोलिएगा तो आपको इस साइड से आपको थोड़ा हल्काना होगा। इसको लॉक लगा हुआ रहता है। चलिए हम इसको देखिए खोल लिए। और खोलने के बाद हम पहले सबसे पहले तो हम स्पीकर चेक करेंगे, मेरा स्पीकर सही है या नहीं है। तो चलिए हम दोनों स्पीकर निकाल के कंटिन्यूटी चेक करके दिखाते हैं। तो मल्टीमीटर को आप कंटिन्यूटी मोड पे देके देखिए, जब भी आप स्पीकर चेक कीजिएगा तो ये बीप देगा। देखिए ये स्पीकर आपका बीप नहीं मार रहा है। और इसको चलिए हम चेक करके दिखाते हैं। देखिए बीप दे रहे हैं, तो जब ये बीप भी दे रहा है तो आवाज़ तो आना चाहिए। देखिए इससे भी नहीं आ रहा है और इससे भी नहीं आ रहा है। चलिए हम बोर्ड में भी एक बार चेक कर लेते हैं कंटिन्यूटी, कोई शॉर्ट तो नहीं है कहीं पे।
तो देखिए मेरा एनपीसी सभी शॉर्ट यहाँ पे लगभग नहीं है। देखिए मेरा एनपीसी सभी शॉर्ट यहाँ पे लगभग नहीं है, नहीं है, मेरा एनपीसी सब शॉर्ट नहीं है। तो चलिए पहले तो इसमें हम स्पीकर चेंज करके दिखाएंगे आपको, क्योंकि ये स्पीकर बीप नहीं दे रहा है। हो सकता है इसके वजह से, क्योंकि टीवी बंद रखा हुआ था। तो पहले हम इसका स्पीकर आपको चेंज करके दिखाएंगे। सबसे पहले जब आप स्पीकर चेंज किए तो ये इसका कवर यह रहता है, तो ये कवर आप बाहर कर लीजिएगा, तो ये कवर मिलता नहीं नया मार्केट में। बस ये 2 स्पीकर चेंज होगा। तो चलिए पहले तो हम स्पीकर आपको चेंज करके उसके बाद फिर आवाज़ आपको चेक करा कर दिखाएंगे। ये मेरे पास स्पीकर है, नया स्पीकर, तो ये हम आपको दिखाते हैं चेंज करा के, उसके बाद फिर आवाज़ आपको दिखाएंगे। देखिए ये स्पीकर है, ये स्पीकर है। अब इसको लगाइएगा पैसे, बस सेम आती है ऐसे ही लगा दीजिए। इसमें लगाने के बाद इसको अब वापस इसमें बैठा दीजिएगा ऐसे ही। तो इससे पहले, बैठाने से पहले आप इसमें वायरिंग कर लीजिएगा। तो वायरिंग करते हैं इसमें तो लगेगा नहीं, जैक तो इसमें है नहीं, तो इसके लिए आप कटर से ये दोनों तार को आप यहाँ से कट कर दीजिए। क्योंकि अगर लॉक रहेगा सेम तो लग जाता है, लेकिन जब लॉक सेम नहीं है ये नहीं लगेगा। तो चलिए अब दिखाते इसको हम। देखिए तो देखिए हम दोनों तार को छील लिए आपस में, दोनों को छील कर उसके बाद आप इसमें दोनों में पहले आपको सोल्डिंग आयरन से दोनों को अच्छे से सोल्डिंग लगा दी। इसमें अच्छे से पकड़ ले। पकड़ने के बाद इसके बाद इस पर भी आप वापस, इसमें पहले दिया हुआ है लेकिन तो भैया इसको पिघला लीजिएगा एक बार दोनों को। देखिए पिघला लिए, पिघलाने के बाद आप एक तार इस पर, और देखिए स्पीकर में आपको माइनस प्लस नहीं देखा जाता है, तो स्पीकर आप कोई भी तार, स्पीकर में आप कोई भी तार जोड़ सकते हैं। तो चलिए हम कोई भी तार जब बोर्ड में लगेगा तो उस टाइम माइनस प्लस आपको देखना होगा। जब स्पीकर में कोई भी तार जुड़े तो उसमें माइनस प्लस नहीं देखा जाता है। देखिए तो मेरा स्पीकर पकड़ लिया। तो चलिए अब आपको इस कवर में लगा कर दिखाते हैं। तो इस कवर में हम अच्छे से लगा के फिर वापस आप इसके अंदर ये कवर को अंदर कर दीजिए। चलिए हम अंदर कर दिए कवर को, इसमें लगा के वापस आप इसका अंदर करके बैठा दीजिए कि ये मेरा स्पीकर ना हिले। तो चलिए इसमें हम इसमें लगा के आपको फिर से लाइन देकर दिखाते हैं फिर मेरा हुआ या नहीं हुआ। तो इसमें लाइन देकर चेक करते हैं। तो चलिए हम लाइन दे दिए, मेरा टीवी ऑन हो रहा है। देखिए ऑन तो हो गया दोस्तों, ऑन हो गया, लेकिन ये अच्छे से बैठा हुआ नहीं तो निकल गया वो। तो देखिए ऑन हो गया टीवी, लेकिन आवाज़ इसमें से नहीं आ रहा है। देखिए ऑन तो हो गया लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें। जब आवाज़ नहीं आती इसमें आप कीजिए क्या, चलिए आवाज़ बढ़ा कर देख लेते हैं हम।
आवाज़ बढ़ाया है, नहीं आ रहा है, देखिए नहीं आ रहा है। अब ये लगाने से भी आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इसमें अब हम आप लोग को दिखाएंगे ऑडियो ऐसी मारकर, जो ऑडियो किट आता है ना, वो किट मार के हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए ये किट कैसे मारते हो आपको हम दिखाते हैं। वो किट मारने से पहले जो है आप इसका स्पीकर को इसमें अच्छे से कहीं टाइट कर दीजिए। ये तत्काल हम टाइट कर दिए इसमें। आप लोग ऑडियो ऐसी मार कर दिखाते, उसके बाद फिर इसको हम वापस से टाइट कर देंगे। क्योंकि एलसीडी का सामान जो है ना बहुत कम मिलता है, तो चलिए आप इसमें हम ऑडियो ऐसे मार के दिखाते। तो अब ऑडियो किट मारने के लिए आपको सबसे पहले आपको बोर्ड में, तो देखिए ये मेरे पास ये 5 वोल्ट का ऑडियो किट है, तो ये इसमें हम आपको मार कर दिखाएंगे कि इसमें हम कैसे इसको हम इंस्टॉल करते हैं। तो वीडियो में बने रहिए, आपको दिखाते हैं। पहले तो आप इसमें 5 वोल्ट खोजेंगे कि मेरा 5 वोल्ट कहाँ पे आ रहा है, क्योंकि 12 वोल्ट दीजिए तो उड़ जाएगा, इसके लिए हम 5 वोल्ट खोजेंगे। तो सबसे अच्छा 5 वोल्ट आपको देने के लिए रहेगा ये जो USB देख रहे हैं ना, USB यहाँ पे, इसे सबसे अच्छा रहेगा। USB पे आपको 5 वोल्ट दीजिएगा, वो अच्छा रहेगा। तो चलिए किस पॉइंट पे 5 वोल्ट आता है हम देख लेते हैं। तो बन रही वीडियो में आपको दिखाते हैं 5 वोल्ट खोज के। नहीं आ रहा है यहाँ पे, इस पॉइंट पे भी नहीं आ रहा है, इस पे भी नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पर आ रहा है 5 वोल्ट, यहाँ पर आ रहा है। इस USB के इस पिन पे 5 वोल्ट यहाँ पे दे रहे हैं। तो हम 5 वोल्ट यहाँ से उठा लेंगे। और यहाँ से 5 वोल्ट उठाने के लिए आपको सबसे पहले एक बार आपको बोर्ड खोलना होगा। तो चलिए हम आपको बोर्ड खोल के दिखाते हैं, वीडियो में बने रहिए, दिखाते हैं आपको हम बोर्ड में से आपको सिग्नल खोजिए। और ऑडियो ऐसी तो लगाने के तो आप लगा लीजिए। इससे सबसे अच्छा तरीका अगर 5 वोल्ट रहे तो आप 5 वोल्ट वहाँ से दे दीजिए USB पर से, तो वो सबसे अच्छा रहेगा। बने रहिए वीडियो में, दिखाते हैं आपको हम ऑडियो किट इंस्टॉल करके। देखिए मेरा बोर्ड है जो ओपन हो गया। अब ओपन हो गया तो अब आप 5 वोल्ट आप कैसे यहाँ पे से समझिएगा। आप लाइन तो इसमें से निकाल दिए हैं, तो उसके लिए आप मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे दीजिए। कंटिन्यूटी मोड पे देने के बाद एक वायर को आप यहाँ पे ग्राउंड पे रखिए। यहाँ ये ग्राउंड होता है, ये ग्राउंड होता है, देखिए ये ग्राउंड होता है। मदरबोर्ड में ग्राउंड एक ही होता है सबका, पावर सप्लाई में ग्राउंड अलग अलग होता है। तो देखिए पावर सप्लाई में जब ग्राउंड आप लीजिएगा ना, तो देखिए कितना कम्बो रहता है। तो जो एक ही रहेगा उसमें अलग सेम रहेगा, जिसमें मदरबोर्ड और पावर सप्लाई एक रहेगा उसमें अलग अलग रहेगा। तो इसमें देखिए ग्राउंड है, तो आपको 5 वोल्ट कैसे खोजना है इस पर। तो एक ग्राउंड पे रखना है, उसके बाद ये USB का 4 तार होता है, उस पर आपको कनेक्ट, एक उस साइड एक इस साइड आपको भिराना है। तो देखिए इस साइड आवाज़ नहीं आ रहा है, इस साइड आवाज़ दे रहे थे, इसका मतलब ये ग्राउंड है, ये 5 वोल्ट है। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ से 2 तार आपको हम उठा कर दिखाते हैं, क्योंकि माइनस एक प्लस दोनों यहाँ से हम वो दिखाते उठा के। चलिए इसमें से हम 2 तार आपको लेके दिखाते हैं। 2 ले लीजिए, अच्छा रहेगा पहचानने में। माइनस प्लस रेड और
ब्लैक ले लीजिए, अच्छे से रेड और ब्लैक में ध्यान में रहेगा। तो बने रहिए, वीडियो में दिखाते हैं आपको। देखिए तो ठीक है, तो इसको हम माइनस प्लस खोल दिए हैं। अब इसमें हम बोल्ट पहले कस लेते हैं। जो मेरा बोल्ट लगा हुआ था ना इस पर बस 2-4 बोल्ट टाइट कर दीजिए, जो आपका बोर्ड ना ही। ठीक है, इसको हम लगा दिए। अब आपको दिखाते हैं हम। इसमें डबल साइड टेप जो है ना, डबल साइड टेप अगर आपके पास होगा तो आप डबल साइड टेप इसमें अच्छे से लगा के उसके बाद आप कहीं चिपकाइएगा ना, तो इसको अच्छे से डबल साइड वाला टेप इसमें इंस्टॉल कर दीजिए। डबल साइड टेप इसमें चिपका के उसके बाद ही कहीं लगाइएगा, तो अच्छा से पकड़ लेगा कहीं भी। तो बने रहिए वीडियो में और दिखाते हैं आपको। तो देखिए, तो ये तो हो गया। इसको अब चिपकाइएगा कहाँ पे, तो तत्काल ले ले इसको, चलिए हम यहाँ पे इसको चिपका देते हैं। ठीक है, चलिए हम तत्काल ऐसे इसको चिपका कर आपको दिखाते हैं। ये तार को भी काटना होगा पहले तो इसको भी काटना होगा। अच्छे से इसको आप छील लीजिएगा। छीलने के बाद पहले सोल्डिंग से इसको अच्छे से आप सोल्डिंग कर दीजिएगा इस पर। ऑडियो राइट ऑडियो लेफ्ट सिग्नल जो होता है उस पर आप दिखाते हैं। ऑडियो लेफ्ट सिग्नल दोनों दिखाते हैं, ऑडियो राइट और ऑडियो लेफ्ट। तो चलिए पहले एक सेट का हम, यहाँ भी आपको माइनस प्लस को ध्यान नहीं देना है, आप कोई भी लगा सकते हैं। यहाँ पे कोई माइनस प्लस का ध्यान अगर नहीं देते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन जैसे रहता है वैसे आप लगा देंगे तो अच्छा रहेगा। चलिए ठीक है, इसको लगा लिया हम। अब इसके बाद आप इस पर 5 वोल्ट और ग्राउंड देना है। इस पर 5 वोल्ट और ग्राउंड, और यहाँ पे जो देख रहे हैं ना, यहाँ जो देख रहे हैं ना आर और एल और आर देख रहे हो, टी देख रहे हैं। टी से होता है ग्राउंड और आर एल होता है ऑडियो राइट और ऑडियो लेफ्ट का सिग्नल। तो चलिए आपको दिखाते हैं हम, बने रहिए वीडियो में। तो अब चलिए सबसे पहले तो इसमें 5 वोल्ट और ग्राउंड देना है। तो आप 5 वोल्ट ग्राउंड के लिए
इसमें भी आप पहले सोल्डिंग कर दीजिए, जो पकड़ लेता है एक ही बार में। तो पहले तो ग्राउंड बैठा लीजिए, आप ग्राउंड लगा देते हैं। ग्राउंड हो गया, उसके बाद 5 वोल्ट देना है ना। देखिए 5 वोल्ट भी हो गया। तो अब इसके लिए अब 2 तार आपको और लेना होगा। अब 2 तार किस चीज़ के लिए लेना, तो ऑडियो रैप्ट, ऑडियो आर और ऑडियो एल के लिए, ये दोनों के लिए आपको ये 2 तार, चलिए हम निकाल लेते हैं। और दोनों तार निकालने के बाद आप सिग्नल कैसे खोजिएगा तो वो आपको दिखाते हैं। पहले तो दोनों तार को आप आपस में सोल्डिंग करके अब इसको अच्छे से इस पर सोल्डिंग कर दीजिए। ऑडियो लेफ्ट, ऑडियो ऑडियो राइट, ऑडियो लेफ्ट पे। तो चलिए 2 पे हो गया है मेरा, ठीक है। थोड़ा अच्छे से कर दीजिएगा कि ये छूटे ना। ठीक है, अच्छे से हो गया ये। अब आप इसको करना क्या है, आप इसको कीजिए क्या, आप पहले देखिए, इसको पहले छील लीजिए। छीलने के बाद आप इसको दोनों का आपस में सोल्डिंग कर दीजिए। दोनों को सोल्डिंग कीजिए सिग्नल खोजने के लिए। और ये पीएफसी होता है, ये पीएफसी आपका है, या फिर आपको सिग्नल खोजने के लिए होता है कि आप कहीं पे कॉइल पे भी सटेंगे दे शॉर्ट नहीं होगा, खाली ये सिग्नल आपको देता है। तो इसको आप क्या कीजिए, इसके ऊपर सोल्डिंग कर लीजिए। चलिए दिखाते हैं हम सोल्डिंग करके इसको। देखिए सोल्डिंग हो गया, ये पकड़ लिया। अब ये पकड़ता, ये छूटेगा नहीं। तो अब इसके लिए आप टीवी में पहले लाइन दीजिए। चलिए हम लाइन देकर आपको हम दिखाते हैं। चलिए हम ये लगा दिए। अब चलिए लाइन देके यहाँ पे दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, अभी तो कुछ नहीं हो रहा, थोड़ा बहुत आवाज़ सनसनाहट आ रहा है। देखिए आ रहा है ना। तो वीडियो में बने रहिए, आपको हम सिग्नल खोजिए दिखाता हूँ। पहले आप टीवी में कोई वीडियो चला दीजिए। तो चलिए हम देखते हैं कौन वीडियो चल रहा है इसमें। देखिए वीडियो चल रहा है, और कोई दूसरा वीडियो लगा दीजिए कि जो आपका आवाज़ आते रहे और दिखे। तो चलिए हम कोई दूसरा वीडियो इसमें लगा कर दिखाते हैं आपको। तो देखिए मैं वीडियो चल रहा है, लेकिन कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। तो अगर स्पीकर आपका अगर अति हो रहा है ना, तो इस पर आप टेप मार दीजिए इधर, और टेप मार कर आप इसको चिपका दीजिए। देखिए अब ये नहीं छूटेगा, लगा दिए, अब ये नहीं छूटेगा। इसमें भी चलिए हम लगा कर दिखा देते हैं आपको। तो चलिए अब इसको पहले आप चिपका दीजिए कहीं भी। चलिए लगा दिए। चलिए गाना बजाए, इसको हम फ्रीक्वेंसी को दिखाते सिग्नल हो। सबसे पहले सिग्नल खोजने का तरीका है, ये जो ऑडियो ऐसी है ना, इसके अगल बगल में। तो चलिए हम अगल बगल में जो कोयल होगा छोटा छोटा, इस पर आपको भिरा कर देखना है। नहीं आ रहा है, देखते रहिए। देखिए यहाँ पे आपको यहाँ आवाज़ आ रहा है।
आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है, इसके लिए आपको देखिए आवाज़ क्लियर हम लगा दिखाते हैं आपको। देखिए आवाज़ हम क्लियर लगा दिखाते हैं। देखिए एक तो यहाँ पे हो गया आपको सिग्नल खोजने का तरीका। यहाँ देखिए सब पे देख लेंगे और कहाँ आता है सिग्नल, 2-3 जगह आता रहता है। तो देखिए इससे तो सिग्नल आ ही नहीं रहा है जो बजेगा। और एक तो यहाँ हो गया, और एक हो गया आपको सिग्नल खोजने का तरीका। एक तरीका होगा जहाँ पे ये जैक होगा हेडफोन के लिए, वहाँ पे आपको एक सिग्नल जरूर आता है। तो सबसे अच्छा यहाँ पे दिखाई जूम कर, यहाँ पे देखिए ये जो कोयल है ना, यहाँ पे भी सिग्नल आता है। देखिए दिखाते हैं आपको। हो सकता है इस साइड से आता होगा, तो इसके लिए आपको यहाँ से मिल जाएगा। ये जो सिग्नल आ रहा है ना, ये यहाँ पर आ रहा है, यहाँ से। और चलिए यहाँ भी देखिए, दिखाते हैं आपको। तो देखिए दोस्तों, एक तो यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है सिग्नल, और एक सिग्नल यहाँ आ रहा है। तो चलिए वीडियो बन रही है, आपको हम दिखाते हैं। तो वीडियो बन रही है और आपको हम एक पहले तो आपको ऐसे दिखाएंगे, एक तार लगा कर पहले दिखाएंगे आपको कि मेरा स्पीकर कैसा आवाज़ देता है। तो बन रही है वीडियो में और आपको हम दिखाते हैं। देखिए एक तो यहाँ पर ऐसा आ रहा है, और चलिए हम यहाँ पर देखते हैं मेरे यहाँ पर कैसा आवाज़ आ रहा है इस ऑडियो ऐसी पे सिग्नल के पास। देखिए यहाँ तो आवाज़ अच्छा आता है। अब इसके लिए आपको अगर आवाज़ इससे भी अच्छा मोटा करना है, तो चलिए अब आपको पहले दिखाते हैं हम। पहले आपको सिग्नल के पास करना क्या है, सोल्डिंग आयरन से जो ये सिग्नल के लिए यहाँ जो आता है ना सिग्नल, इस पे आपको सोल्डिंग कर देना थोड़ा, बस ज़्यादा नहीं। ज़्यादा नहीं कीजिएगा, बस हल्का। जहाँ सिग्नल आता है ना वहाँ पे लगा दीजिए, तो तुरंत जो पकड़ लेगा सिग्नल के लिए जो आता है। तो देखिए लगभग हम लगा लिया। अब आवाज़ मोटा करने के लिए आपके पास अगर कैपेसिटर हो तो कैपेसिटर से अच्छा हो जाएगा, आवाज़ मोटा हो जाता है। अगर बड़ा लगाते तो वो तो अच्छा नहीं होगा। तो चलिए हम आपको आवाज़ मोटा करके आपको एक ये कैपेसिटर लगा कर दिखाते हैं हम आवाज़ मोटा कैसे होता है। अब इसके लिए आपको करना क्या है, पहले आवाज़ मोटा करने के लिए यहाँ पे नहीं लगेगा। आवाज़ मोटा करने के लिए ये सिग्नल के पास आपको क्या करना है, कनेक्ट कर देना है। पहले देखिए इसको हम कनेक्ट कर देते हैं। इसको हम कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ सिग्नल आ रहा था, तो चलिए हम
देखिए यहाँ हो गया। और एक सिग्नल यहाँ पे आ रहा था, यहाँ पे एक आ रहा था यहाँ। तो चलिए हम यहाँ भी आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं। तो देखो यहाँ भी मेरा ये कनेक्ट हो गया। तो चलिए अब आपको हम लाइन देकर दिखाते हैं पहले कैसा आवाज़ आ रहा है। बने रहिए वीडियो में। आवाज़ आ रहा है। आवाज़ आ रहा है लेकिन सनसनाहट आ रहा है। तो चलिए आपको हम ये कंडेंसर लगा के दिखाते हैं आवाज़ मोटा कैसे होता है। तो बने रहिए वीडियो में और दिखाते कंडेंसर कैसे लगाया जाता है उसमें। तो पहले इसको आप सोल्डिंग कर लीजिए। देखिए यहाँ पर नहीं पकड़ है तो कोई दिक्कत नहीं है। इस तार को थोड़ा आप काट दीजिए। काटने के बाद फिर उसके बाद आप इसको देखिए लग गया। तो अब आइए आप यहाँ पे दिखाते एक स्पीकर, कोई भी एक स्पीकर आप स्पीकर का तार खोल लीजिए। चलिए हम यही खोल लिए। और ये खोलने के बाद आप कीजिए क्या, इसको आपस में सोल्डिंग कर दीजिए। तो चलिए आपस में इसको हम सोल्डिंग करके दिखाते हैं। देखिए सोल्डिंग हो गया। अब एक तार आप यहाँ पे सोल्डिंग कर दीजिए इसके ऊपर। देखिए हो गया। चलिए अब लाइन देकर दिखाते हैं कि मेरा एक स्पीकर का तार हम खोल देते हैं पहले। चलिए खोल दिए। अब चलिए लाइन देकर आपको दिखाते हैं इसमें। और चलिए ये लगा के दिखाते हैं। ऑन हो रहा है, आवाज़ आ जाएगा। तो देखिए अब आवाज़ सनसनाहट आ रहा है ना। अब थोड़ा यहाँ से प्रॉब्लम है, यहाँ पे सिग्नल इसको प्रॉपर अच्छे तरीक़ा से नहीं आ रहा है, इसी कारण आवाज़ सनसनाहट आ रहा है। तो चलिए इसको भी हम दिखाते हैं। यहाँ पे जो है ना वो अच्छा से जैसे ऑक्स केबल के लिए जाता है ना, यहाँ पे सिग्नल आपको अच्छा से आएगा। देखिए यहाँ कनेक्ट हो गया। अब चलिए आपको हम चेक करके दिखाते हैं मेरा टीवी में कैसा आ रहा है। तो देखिए मेरा ये ऑडियो ठीक हो गया। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको रिपेयरिंग की जानकारी चाहिए तो v2institute.com पे जाकर आप रिपेयरिंग की जानकारी ले सकते हैं। अगर सर्विस चाहिए तो v2service.com। अगर आपको कोई भी LED LCD का पार्ट चाहिए, ऑडियो ऐसी चाहिए, डिस्प्ले चाहिए, डिस्प्ले टेस्टर चाहिए, बोर्ड टेस्टर चाहिए, कोई भी टूल्स आपको चाहिए तो इसके लिए v2tools.shop पे जाके आप सामान परचेज कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।